أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین کرام کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہوئے آج کے ماہ مبارک رمضان چل رہا ہے اور لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں تو بہترین استفادے کے لیے یہ بھی ایک راستہ ہے جیسے گھروں میں لوگ بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں گھروں میں بیٹھے لوگ تلاوت کر رہے ہیں عبادت کر رہے ہیں ویسے ہی یہ بھی ہے کہ ان چیزوں کو سنیں دیکھیں جو دین سے تعلق رکھتا ہے اور شاید اہم کہہ دیں دیکھیے کہتے ہیں کہ علم حاصل کرنا علم دین جاننا اور عبادت کرنا ان دونوں کو سمجھیے آپ علم اور عبادت کی برابری جس وقت حدیثوں میں دیکھیں گے تو کہتے ہیں ایک گھنٹہ اگر کسی انسان نے عالم کے پاس بیٹھ کے علمی مباحثہ سنا اور اسے گفتگو کی اس ایک گھنٹے کا ثواب 70 سال کی عبادت کے برابر ہے 70 سال آپ مصلے پہ بیٹھے رہیے نماز پڑھتے رہیے تسبیح پڑھتے رہیے جو آپ چاہیے 70 سال نماز پڑھتے رہیے لگاتار ایک گھنٹہ صرف عالم دین کے پاس بیٹھ کے دین سن لیجئے مسئلہ مسائل دینی چیزیں جو بھی یہ اس کے برابر ہے لہذا اگر اس کلپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں ایسی جس میں دینی مسائل کی گفتگو سیاسی نہ ہو علمی مسائل ہوں دینی مسائل ہوں تو اس کا اجر بھلا رمضان میں کئی گنا اور بڑھ جائے گا کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے اس لیے آج کے رمضان کی 8 تاریخ تقریباً ہے اور 8 تاریخ کو یہ پروگرام کہ جونپور اعضا کی جانب سے آپ تک پہنچ رہا ہے اور انشاءاللہ شاید اس کے بعد بھی قسطوار پہنچے کہ امیدوار یہی اسی بات کے ہیں کہ انشاءاللہ پہنچے گی آئیے آج رمضان کے حوالے سے صرف مختصر سے تعارف کر کے گزر جائیں چونکہ مسائل کہنا ہے دیکھیے رمضان کے لیے ایک حدیث ہے کہتے ہیں الصوم لی وانا اجزی بہ حدیث کہہ رہی ہے کہ خداوند عالم کہہ رہا ہے کہ روزہ ہمارے لیے لوگ رکھتے ہیں اس کی جزا میں ہوں دیکھیے ہر عمل کی جزا وہ دیتا ہے مگر اس حدیث میں نہیں کہہ رہا کہ روزہ لوگ ہمارے لیے رکھتے ہیں تو ہم اس کی جزا دیتے ہیں نا کہہ رہا ہم خود اس کی جزا ہیں یعنی کیا یعنی جو شخص روزہ رکھتا ہے وہ روزے کا ثواب تو الگ پروردگار کو پا جاتا ہے اب اس سے بڑی چیز کیا چاہیے جس کے ہاتھ پروردگار آ گیا بس پروردگار کو اگر اپنے ساتھ رکھنا ہے تو انسان کو چاہیے کہ روزہ رکھے اور اس کی اس طرح کی عبادت کو انجام دے آئیے چلیں اس موضوع کی طرف جس کی طرف اشارہ کیا دیکھیے کبھی کبھی انسان عذر پیش کرتا ہے بہانہ تلاش کرتا ہے ہیلا جس کو کہتے ہیں استعمال کرتا ہے یہ ہیلا یہ عذر یہ بہانہ کبھی شرعی ہے کبھی غیر شرعی ہے ہم دونوں کی ایک مثالیں دیتے ہیں ایک ایک دو کہ دیکھیے کہاں شرعی ہے اور کہاں غیر شرعی ہے کہ شرعی کا استعمال کیا جائے غیر شرعی سے بچا جائے عذر شرعی کی مثال میں جیسے انسان ایک پیسے والا انسان ہے وہ چاہتا ہے کہ ہمارے پیسے سے کچھ ہم کو پرافٹ ملے سود ملے اگر سود لے گا تو حرام ہے سود نہ لے تو کیا کرے کہ اس کو منفعت بھی حاصل ہو اور سود بھی نہ لے شریعت نے ایک راستہ بتایا ہے اس کو کہتے ہیں عذر شرعی بہانہ شرعی وہ کیا کرے اپنے پیسے کو اٹھا کے ایک شخص کے حوالے کر دیتا ہے کہ لو میاں یہ 1 لاکھ روپیہ ہمارا تم جاؤ کاروبار کرو ہم بیٹھے ہوئے ہیں گھر میں وہ ہمارے پیسے سے کاروبار کرتا ہے اور یہ طے ہے ہم دونوں کے درمیان کہ جو سود حاصل ہوگا جو فائدہ ہوگا اس کام میں اس میں ہم دونوں کو بانٹ کے لے لیں گے 50% آپس ہے 50 ہم 40 ہم 60 ہو جیسے بھی طے ہو جائے یہ ہو جائے گا شرعی دیکھیے سود بھی آ گیا ہمارے پیسے سے حرام میں بھی نہیں گئے ہم اور شریعت نے راستہ بتایا کہ بیٹھے بیٹھے کیسے آپ اپنے پیسے کا استعمال کر کے صحیح طریقے سے اپنا رزق حلال حاصل کر سکتے ہو ایک عذر شرعی اور بتائیں مثلاً روزہ نہ رکھنے کے لیے انسان سفر کرتا ہے کہ ہم کو روزہ سفر میں روزہ نہیں ہے اب ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا رمضان اس سال بڑا سخت ہے مئی جون پڑ رہا ہے بہت پیاس لگے گی اس سے کیسے بچا جائے تو کہتا ہے کہ مسافرت پہ چلا جائے سفر پہ چلا جائے سفر میں روزہ ہے نہیں
सफर में चला जाए, बाद में इंशाल्लाह जब ठंडा उंडा होगा मौसम तो फिर रख लिया जाएगा उसको। ये मुसाफिरत पे जाना रोजे का बहाना बना के रोजा न रखना पड़े, और मुसाफिरत पे जा रहा है, सफर पे जा रहा है और रोजे को खा रहा है, ये बहाना और ये उज्र शरीयत में है, जायज है कि जायज नहीं है? देखिए, शरीयत में कुरान की आयत जहां पर है उसमें ये कहा गया है कि रोजा उन लोगों पर नहीं जो मरीज हैं, उन लोगों पर नहीं है जो सफर में हैं। यानी क्या? यानी सफर से उसने मना नहीं किया है, जो भी सफर में है उस पर रोजा नहीं है। आप भी इस वक्त सफर में हो, रोजा नहीं है आपके ऊपर, आप रोजे से बचने के लिए गए हो, तमाम हदीसें मौजूद हैं। जी हाँ, मसलन एक हदीस की तरफ इशारा कर दें। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा एक इंसान ने कि मौला ये बताइए, एक आदमी हमारा भाई बरादर मोमिन, उसका इंतकाल हो गया, कई सौ किलोमीटर दूर है, जाएंगे तो 2-3 दिन लग जाएगा, रमजान का महीना है, तो हम जाएं उसकी तशरीह जनाजे के लिए रोजा छोड़ के? रोजा छूटेगा ना जब इतना लंबा सफर जाएगा। इमाम ने कहा जाओ, इमाम ने कहा रोजा ना रखो, जाओ उसके तशरीह जनाजे में। उसने कहा कि मौला ये बताइए, रोजा छोड़ दे और चले जाए ये बेहतर है कि ना जाए और रोजा रहे ये बेहतर है? रोजा रहे ना जाए, या रोजा छोड़ दे और जाए? इमाम ने कहा रोजा छोड़ दो और जाओ, ये बेहतर है। देखिए बस मालूम क्या हुआ, इमाम कह रहे हैं कि रोजा छोड़ दो, सफर पे चले जाओ, रोजा तुम्हारा नहीं रहेगा, बाद में रख लेना। इससे ये पता चलता है कि अगर किसी इंसान ने रोजा को छोड़ने की गरज से कि रोजा ना रखना पड़े और सफर पे जाए तो जायज है, कोई मुश्किल नहीं है। यानी कल परवरदिगार आलम के यहां उसके सामने उज्र मौजूद है, आयत भी पढ़ दी हमने, हदीस भी पढ़ दी, ये एक उज्र शरी, लिहाजा बचा जा सकता है, अभी चले जाइए बाद में रोजा रख लीजिएगा, कोई कबाहत नहीं है। इसलिए बाद लोग समझते होंगे कि अरे ऐसे कैसे रोजा छोड़ के चले, हम सफर पे चले जाएं क्या? जी हाँ, जा सकते हैं, शरीयत ने कहीं नहीं मना किया है और शरीयत ने बिल्कुल इजाजत दी है, हदीस भी आपके सामने पढ़ी, आयत भी पढ़ दी। ये तो हो गए शरी, और भी बहुत से हैं कि चूंकि ज्यादा लंबी हो जाएगी क्लिप इसलिए मुख्तसरन। उज्र गैर शरी, ऐसा बहाना जो जायज नहीं है शरीयत में, उसको नहीं मानता। मसलन शेख तूसी रिजवानुल्लाह ताला अलैह के हमारे फुकहा में से एक अजीम फकीह गुजरे हैं, इन्होंने अबू हनीफा से एक वाकया नकल किया है। देखिए कहां बहाना गैर शरई है। अबू हनीफा के पास एक औरत आई, उसने कहा अपने शौहर से तलाक चाहते हैं, शौहर हमको तलाक नहीं दे रहा है, हम क्या करें? हम छुटकारा चाह रहे हैं, वो तलाक नहीं दे रहा है, जब तक तलाक नहीं देगा हम कैसे जाएंगे? अबू हनीफा ने क्या कहा? अबू हनीफा ने कहा काफिर हो जाओ। क्यों? इसलिए जब तुम काफिर हो जाओगे तब मुसलमान नहीं रही, जब मुसलमान नहीं रही तुम्हारा शौहर मुसलमान है, काफिर और मुसलमान साथ में नहीं रह सकते, अब तुम्हारा बातिल हो जाएगा निकाह, बातिल, न तलाक की जरूरत पढ़ने की न कुछ, जुदा हो जाओगी तुम उससे। ये रास्ता जो अबू हनीफा ने उसे बताया कि तुम तलाक लेने के लिए काफिर हो जाओ, ये बहाना सही है ना? काफिर हो जाए इंसान तलाक खोलने के लिए, तलाक लेने के लिए, ये शरीयत इसकी इजाजत नहीं देता है, शरीयत एक लम्हे के लिए कुफर को तहम्मुल नहीं करता। अबू हनीफा कह रहे हैं कि जी हाँ तलाक लेना है तो काफिर हो जाओ, तलाक हो जाएगा, ये बहाना गैर शरई है, कल परवरदिगार आलम के यहां इसको जवाब देना पड़ेगा। लिहाजा ऐसे बहानों का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, यानी गैर शरई रास्ते से शरीयत तक नहीं पहुंचा जाएगा। मसलन एक और मिसाल दे दें और समझ जाएं आप बात को, मसलन मजलिस हो रही, मजलिस में रोना सवाब है, हम मिंबर पे जब बैठे मजलिस पढ़ने के लिए तो मसाइब में खूब रोएं, तभी ना मसाइब होगा, मजलिस चली कहा जाएगा। हम अपने जेब में कुछ पत्थर का टुकड़ा उकड़ा लेके ढेर सब बैठे रहे, जब लाइट उठ बुझ जाए थोड़ा हल्की कर देते हैं ना मसाइब जब पढ़ने लगते हैं, तो अब गर्दन लोग नीचे झुकाए हुए हैं और रो रहे हैं और गिरिया की आवाजें हैं, उसको न कोई देख रहा है न कोई सुन रहा है, हमने धीरे से चुपके से पत्थर निकाला, एक उधर मारा एक उधर मारा, आ हा हू हा हुआ ना, अब इधर हम सब समझ रहे हैं रो रहे हैं। देखिए मजलिस तो चल गई, मगर क्या ये जो हमने अमल अंजाम दिया है रोनाने के लिए, आवाज बुलंद करने के लिए कि मालूम देख बहुत मजलिस चली मौलाना की, ये जायज है ना? जायज नहीं है।
देखिए बस हर चीज का इस्तेमाल नहीं कर सकते आप शरीयत तक पहुंचने के लिए, जायज तरीकों का इस्तेमाल आपके अंदर हैसियत है, आप ऐसी रवायतों को पढ़िए जिसको लोग सुने और दिल पे असर करे आपकी जबान में। परवरदिगार से दुआ कीजिए आपकी जबान में परवरदिगार असर दे कि वो दिलों तक उतरे और लोग खुद गिरिया करें। एक मिसाल और देके खत्म कर दें इसको कि जहां उज्र गैर शरई है। खुदावंदे आलम ने बनी इसराइल से कहा कि ए बनी इसराइल, तुम लोग सनीचर के दिन दरिया से मछली न पकड़ना। कि हुक्म आया परवरदिगार का कि दरिया से मछली पकड़ना सनीचर के दिन हराम है, मना। बनी इसराइल को जब मालूम हुआ तो कहने लगे कि अरे ये तो एक दिन की रोजी रोटी गई, अब क्या करें। उन लोगों ने देखिए बहाना किया, क्या किया, वो लोग गए सनीचर के दिन दरिया के किनारे काट के दरिया से दूर गड्ढा बनाया और दरिया के पानी को उससे मिला दिया। मछलियां सनीचर को उसी में आ गई उस गड्ढे में, शाम को जाके उस गड्ढे को बंद कर दिया कि भागने भी ना पाए। अब ये जो आके फंस गई गड्ढे में सनीचर को, वो निकल के फिर दरिया में जाने भी ना पाए। देखिए पकड़ नहीं रहे, ये बंद कर दिया। एतवार को आते थे और वो मछली बची हुई है उस गड्ढे में, उसको ले लेते थे और कहते क्या थे, कहते थे कि देखिए हमने अल्लाह का हुक्म माना है, उसने कहा था सनीचर को ना पकड़ना तो हमने सनीचर को नहीं पकड़ा, आज एतवार को पकड़ रहे हैं, जबकि मछली वही सनीचर वाली है। ये उज्र गैर शरई है, यानी नहीं मानेगा और इसी बिना पे परवरदिगार आलम ने इस कौम को अजाब नाजिल किया और मुख्तलिफ सूरतों, मुख्तलिफ हैवानों की सूरतों में इन्हें तब्दील कर दिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।